पहिलं uh, काम केलं की ज्येष्ठ uh, नागरिकांच्या नेमक्या समस्या काय त्याच्यासाठी आधी सर्वेक्षण करावं आपल्याला सुचलं ते काम चालू करणं याच्याविषयी त्यांना खरंच काय गरजेचं आहे आणि मग एक तीनशे नागरिकांपर्यंत पोहोचून एक सर्वेक्षण केलं प्रश्नामध्ये तयार त्याच्यानंतर दुसरा एक विषय झाला की त्यांच्यासाठी सर्वेक्षणाच्या आधारे एक मोफत फिजिओथेरपीच शिबिर रेडक्रॉसच्या कार्यालयामध्ये चाललं आणि तिसरं एक कार्य केलं की हेल्पलाईन एक चालवण्यात आली की काही घरातून काही सांगता येत नाही दोन हेल्पलाईन चालवण्यात आली पहिलं जे सर्वेक्षण केलं त्याच्यावर आधारित असं कळलं की त्यांच्या ज्या समस्या वर्गीकरण केलं तर काही वेगवेगळ्या गोष्टी आहेत मेनली मानसिक स्वास्थ्याविषयी आहे दुसरं काही प्रॉपर्टीचे काही इश्यूज आहे मुलाबाळांबरोबर काही ज्येष्ठ नागरिकांची फसवणूक केली जाते सायबर क्राईमच्या माध्यमातून सोयी सुविधा सवलती शासनातर्फे असतात परंतु त्याची माहितीच नसते त्यामुळे ते सफर होत असतात आणि मग या सगळ्यासाठी आम्ही सोसायटी म्हणून सगळ्यांनी ठरवलं की जळगावातल्या ज्या सगळ्या ज्येष्ठ नागरिकांच्या संघटना आहेत त्यांना आम्ही साथ घातली आणि त्यांनी पण आम्हाला अतिशय उत्कृष्ट प्रतिसाद दिला आणि त्यांना बरोबर घेऊन आम्ही आता कामाला सुरुवात केली आणि त्याच्यामध्ये या सगळ्या संघटनांच्या सहकार्याने एक मेळावा मेळावा आयोजित केला आहे फेब्रुवारीला कांताजी भवनमध्ये त्याची सविस्तर माहिती आपल्या सगळ्यांना दिलेली आहे त्याच्यामध्ये विविध सत्र असतील एक त्यांच्या मनस्वास्थ्याविषयीचं सत्र असेल दुसरं आहे म्हणजे ज्याच्यामध्ये जे एस डी एम असतात प्रांत जे असतात ते त्याचे अधिकारी असतात तर त्या स्तरावरचे अधिकारी येऊन जे स्वतः त्याचे दंडाधिकारी ते स्वतः मंडळींना सांगतील बऱ्याच ज्येष्ठ नागरिकांना त्याची माहिती दिली त्याच्यानंतर एक फॅकल्टी येऊन सायबर तज्ज्ञ येऊन सायबर क्राईम आणि त्याचबरोबर जे इंटरनेट आहे ते त्यांना छंद म्हणून पण त्याचा कसा उपयोग होऊ शकतो म्हणजे नकारात्मक वापर कसा टाळायचा आणि सकारात्मक वापर कसा करायचा असा आणि त्यानंतर शेवटी खुली चर्चा आयोजित करून त्यांचं काय म्हणणं आहे त्यांच्या काय अडी आहे पुढे त्यांना काय अपेक्षा आहे रेडक्रॉस कडून आहे किंवा एकूण कुठल्या क्षेत्रात त्यांना वाटत की व्यक्त व्हावं अशी सगळी खुली चर्चा आहे अशी ही सगळी दिवसभराची कार्यक्रम पत्रिका आहे त्यामध्ये सकाळचं उद्घाटनाचं सत्र जे असेल त्याला मान्य अशोक भाऊ जैन आणि मान्य जिल्हाधिकारी साहेब ते उद्घाटक म्हणून उपस्थित असतील आणि समारोहाच्या सत्राला

ठिकाणी नोंदणी अगदी पुरेपूर झालेली आहे तीनशे चौदा नागरिकांची नोंदणी ना ज्येष्ठ नागरिकांनी या ना काळासाठी ना ना केलेली आहे आणि पर्यंत चारशे पर्यंत आम्ही पोहोचू असं आम्हाला आणि म्हणून याच्यासाठी वारंवार त्या सगळ्या संघटनांचे पदाधिकाऱ्यांना आणि त्यांना आम्ही धन्यवाद देतो आहे यांना पन्नास रुपये एंट्री आहे आणि ती ऐच्छिक ठेवलेली आहे म्हणजे एखाद्या ज्येष्ठ नागरिकांना त्याच्यातही आम्ही जे बघितलं की आर्थिक जे काय आहे एखाद्यांना पेन्शन आहे फार मोठं आणि अगदीच खर्चाला अडचण आहे म्हणून पण मग नोंदणी नाही के केली तर त्यालाही तयार करत नाही म्हणून पन्नास रुपये नोंदणी पण ती ऐच्छिक ठेवली एखाद्यांना अडचण असेल त्याच्यामध्ये आम्हाला प्रायोजक रतनला मिळालाय आणि त्याच्यामध्ये तो पण आम्हाला खर्चाच्या दृष्टीने

नागरिकों की समस्याएं भी बढ़ रही हम लोग एक और भी काम थोड़ा करने वाले हैं वो उस दिन हम उसका डिक्लेरेशन देंगे कि आजकल प्रॉपर्टीज को लेकर इसको लेकर ले उसके लेकर बुजुर्गों के भी बहुत सारे इश्यूज होते हैं बच्चों के इश्यूज होते हैं उनको संभालने के इश्यूज होते हैं कुछ लोग कुछ बच्चे अपने माँ बाप को तकलीफ देते हैं उनको भी वो परेशान करते हैं प्रॉपर्टी ये सब चीजों के लिए लीगल स्टैंड क्या होगा लीगली वो कैसा फेस करेगा मावा बाप के हैं बुजुर्ग हैं आज वो बुजुर्ग है कल हम बुजुर्ग हैं लेकिन सबको संभालना हमारी एक संस्कृति है सभी को लेके चलना ये हमारा कार्य है और उसी मकसद से हम लोग तो ये सोच रहे हैं जकातर साहब की और एक खास बात ये है कि आप एक बहुत अच्छे काउंसलर भी यानी आप आप काउंसलिंग करकर भी बहुत सारे प्रश्नों का हल निकाल इसके पहले भी हमारा जो भी काउंसिलिंग के जितने काम है उसमें जकातर साहब ने बहुत अच्छे से हैंडल किया आपको एक खास बात जो उन्होंने बताई बहुत शॉर्ट में बता दी लेकिन दिया था वो, वो तो जान लिया था ये काम हमारा तीन चार महीने से चल रहा है वो फॉर्म देने के बाद में जिस नागरिकों को जो फॉर्म मिला तो उन्होंने अपनी समस्या उसमें से लिख के दी और जो जो उनको है कि क्या करना चाहिए उस बेस से हमने आज का ये प्रोग्राम शेड्यूल किया एक और अच्छी चीज जो जगतर सब कहते हुए भूल गए मैं आपको बताता हूँ कि जब हम फॉर्म बांट रहे थे तो एक बुजुर्ग का लड़का जब इधर आया फॉर्म के बारे में मालूम उसको मिली तब उसने उसको लगा कि ये कंप्लेंट जैसा कोई तो भी है कि तो उसके फादर कंप्लेंट कर रहे और रेड क्रॉस कोई तो भी एक्शन ले तो उसने जगातार साहब कहा कि सर माजा वर्णना फॉर्म नका दया मैं तो अजू का मेरा त्रास तो कहने का मतलब है कि वो भी पेरेंट्स में एक उनको सुरक्षा देना और बच्चों की तरफ से उनको ये करना ये भी एक आजकल हमारा है प्रदेश के तो ऐसे ऐसे सारे काम इसमें है मैं इस इसका प्रोग्राम शेड्यूल आपको तो हमने ऑलरेडी दे दिया है कि इसमें कैसे होने वाला है अशोक बहु और ऑनरेबल कलेक्टर सर इसके ओपनिंग के लिए रहेंगे उज्ज्वल निगम साहब इसकी फाइनल इसके लिए रहेंगे कंक्लूडिंग सेशन के लिए रहेंगे और इसकी स्पॉन्सरशिप जो है ये हमें आपसी बात ना फाउंडेशन उनके तरफ से खास करके दी गई है और सुबह का ब्रेकफास्ट दोपहर तो का लंच और जाते हुए शाम को हाइक ये भी हमने सभी के लिए रखा है सर ने बताया कि स्वैच्छिक पचास रुपए जो हम ले रहे हैं पैसे लेने का उद्देश्य नहीं क्योंकि हम उनको एक किट भी देने वाले जिसके अंदर किट का कॉस्ट ही बहुत ज्यादा है लेकिन हम ये सब बुजुर्गों को इसलिए दे रहे ताकि उनका एक अटैचमेंट बढ़े और उनको भी थोड़ी जागृति हो कि कोई तो भी उनके बारे में सोचता है एक दिन क्यों ना हो लेकिन उनको थोड़ा सा फील आता है और वो ज्यादा अच्छा है तो वो भी हम देने वाले हैं और ये पचास रुपए भी जिसको देना है वो देगा जिसको नहीं देना है जो अफोर्ड नहीं कर सकते बेचारे बहुत सारे बुजुर्गों की परेशान तो तो ऐसा भी इसके पीछे का मकसद है और खास चीज यह है इसके ऊपर खास करके फोकस किया जाने वाला है इसमें जो लीगल हमारी टीम हमने बनाई है हमारे हेड है और पांच लॉयर्स की कमेटी बनाई है के आएंगे तो अगर वो समझौते से सॉल्व हो सकते हैं माँ बाप के और बच्चों के बीच में तो उसके ऊपर भी चर्चा की जाएगी कुछ और भी जैसे विषय हैं गवर्नमेंट की बहुत सारे सीनियर्स के लिए स्कीम्स हैं वो कैसे होनी चाहिए अ, मेडिकल से रिलेटेड ऑलरेडी आपको बताया है साइबर में आजकल हमारे बुजुर्ग बेचारे मोबाइल जमता नहीं है और कुछ बैंक अकाउंट्स वगैरह से या साइबर के किसी लिंक से अपने पैसे निकल जाते हैं तो ये सब चीजों को तो समझाने का भी और लेने का भी हमारा काम है तो ये ओवरऑल ये एक्टिविटी जितनी है ये काफी अच्छी है आप लोग हमारे साथ में रहिए और ज्यादा से ज्यादा इसके पहले जो खास चीज और एक की गई जो शायद सब बोल गए कि हमने इसके पहले जलगांव के सीनियर सिटीजन के जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है आठ दस ऑर्गेनाइजेशन उन सबको बुलाया था उनके साथ में पहले मीटिंग करी और वो मीटिंग करने के बाद उनके तरफ से जो लेखा जोखा आया उसके हिसाब से भी सर ने डिजाइनिंग किया कि उनको पूछा कि आपको क्या चाहिए आपको क्या हम लोग कर सकते हैं ऐसे सब मिलजुल कर ये सारा हमने प्रोग्राम शेड्यूल किया हुआ है जो खास करके हमारे जेस्ट नागरिकों मैं आपसे और कुछ प्रश्न उसके पहले हमारे बीच में हमारे रेड क्रॉस चेयरमैन विनोद बयानी जी भी है हमारे और एक आपत्ति व्यवस्थापन के सुभाष साखला जी भी है हम सब मिलके काम करते हैं ये किसी एक एक्टिविटी एक एक रहती है तो सब मिलके काम करते हैं सब अपना अपना ये करते हैं हमारा एडमिनिस्ट्रेशन स्टाफ भी है तिवारी जी है उज्ज्वला वर्मा मैडम है सब लोग है मैं विनोद बयाणी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक दो मिनट वो बात करेंगे सुभाष जी एक मिनट बोलेंगे और फिर बाद में आपके अगर कुछ क्वारीज या प्रश्न होंगे तो उसको जवाब पत्रकार परिषदेमध्ये आपल्याला जवळजवळ सर्व माहिती दिलेली आहे आपण आरोग्य किट सर्व ज्येष्ठ नागरिकांना देणार आहोत आरोग्य किट जे आपण देणार आहोत ते एक एक किट आपल्या आज या ठिकाणी आपण देणार आहोत जेणेकरून आपण काय देणार आहोत ते आपल्याला माहिती त्याचप्रमाणे आज या प्रसंगी आपण जे प्रश्न करताना जो रक्तदाता असतो त्याचं जे आपण इन्शुरन्स काढतो असा एका व्यक्तीचं अपघाती निधन झालंय आणि त्याच्या वारसाला आपण एक पन्नास हजाराचा चेक करणार आहोत तर ते आले तर ते आज आपल्या समोर कार्यक्रमाचं आयोजनही केलेलं आहे त्याबद्दल आपण त्यांना ते बोलून हे चेक आपण जे ब्लड डोनेशन लेते हैं तो इंश्योरेंस भी कवर करते हैं रुपए का और देखिए ये चेक देना याने बहुत बड़ी बात नहीं है लेकिन आज उनको पचास हजार रूपए का चेक से तो दिए जाने वाला है और भी चीज आपको तो मैं बताते चलू की क्रॉस के कार्य के बारे में आप सभी को पता है आप सब पता ही लेकिन फिर भी कुछ चीजें जो आपको पता है हॉस्पिटल्स है हमारा केंद्र है आ, हमारे मेडिकल मेडिक, के हमारे शॉप्स हमारे पास में एवरी डे हम आपको बता नहीं पाते यहाँ पे हमारे डेप्यूटी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कर भी है हमारी गाड़ी का एवरी डे कैंप होता है आपको कहीं दिखती नहीं दिखती मुझे बता नहीं लेकिन हर दिन एक कैंप होता है और वो कैंप में रोज पचास सौ लोगों को हम लोग चेक करते हैं छोटे छोटे झोपड़पट्टी के एरिया में जाके हम लोग काम करते हैं इस्लामी एरिया में जाके वहां से हम पेशेंट्स को चेक कर सके तो बहुत कार्य है मेरे बहुत सारे कार्य तो ये मीडिया आपका मायू शुरू है लेकिन इतना काम चलता है कि आप तक तो, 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 तो हम उसको न्यूज पहुंचाते भी नहीं क्योंकि कितना बोलेंगे और कैसे करेंगे इससे तो कुछ कुछ जो खास खास रहते हैं उन्हीं का हम आप तक रहते हैं आपको और एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके ध्यान में कुछ ऐसी एक्टिविटी आती है आपको ऐसा कुछ ध्यान में आता है कि करना चाहिए और इसमें लेना ऐसा तो आप वैसे भी हमको ताकि हम हम उस पे से कुछ और काम कर सके और अच्छा कार्य समाज को दे सके ये हमारी कोशिश है अभी हम लोग ये पचास हजार रुपए का उसके बाद एक मिनट बात करेंगे

आ, करने की कोशिश करेंगे भले एडिशनल क्या कुछ ना हो दूसरा वाला दूसरा विषय है कि जो दोना आता है उनको 300 रुपए का सॉल्वेंट कार्ड देते हैं तो उसी तरह से प्लेटलेट का जो होना है अगर प्लेटलेट लोग कार्ड यूज करते हैं तो क्या मस्ती अपॉलेमेंट बढ़ जाती है 500 ये एक जो जो सामने पेशेंट था रिसीवर था। नहीं तो इसमें एक बात है आप पत्रकार लोग हैं आपको पता है लेकिन ऐसा कोई निडी रहता है तो यकीनन विनोद जी हैं मैडम है मैं उन, कोई जिनका भी आपसे कम्युनिकेशन हो जाता है आप फोन करिए आप इसको अगर देख दो पाँच सौ रूपये का प्रावधान तो एच हमारा है लेकिन आपने एक अच्छा सजेशन भी किया मैं उसके ऊपर जरूर गौर करने लगाऊंगा कि एसडीपी के लिए एसडीपी डोनर को कुछ तो भी देना चाहिए क्या उसके उसके वो वो कार्ड कार्ड में से उसको डिस्काउंट मिलना चाहिए। सर करते हैं तीन सौ का उनका बोलना है वो ब्लड डोनेशन के लिए ब्लड बैंक होता है तो तीन सौ रूपए भी तो जीए। तो जीए। तो जीए। और एक और और तो तो उसका देख लेना अच्छा है पॉजिटिव कुछ कुछ प्रश्न हो तो तो उसके बाद में फिर फिर हम लोग ये चेक देते हैं या पहले बोल क्वेश्चन रजिस्टर तीन चारे साढ़े चारे पांच जितकेट

तीन तो रहे। चार स्टीक्स। स्टीक्स। वाकर्स। वाकर्स तीन चार चार वॉकर्स बैठ भी जाता है तो उठने को तकलीफ होती है चलने को तकलीफ होती है बाथरूम में जाने हाँ अच्छा

जाऊ नाही शकत तशा पण त्याच्यामध्ये आरोग्य आणि आहार या विषयावर आम्ही एक तज्ञ डॉक्टर बोलवले की जे त्यांना त्या दृष्टीने मार्गदर्शन करावे की ऋतूप्रमाणे आहार कसा घ्यायचा किंवा निद्रा नाश झोप येत नाही लागले ज्येष्ठ नागरिकांना त्या दृष्टीने काय करायचं असं त्याच्यात आहे परंतु जसं आपण म्हणतो रक्त तपासणी लघवी तपासणी असं काही त्या दिवशी तिथे नाहीये आहे कारण की ते ऍट अ टाइम हँडल नाही होणार दोन्ही गोष्टी गांधी तीर्थ निसर्गाच्या सानिध्यात महात्मा गांधींच्या जीवनावरील जगातील पहिले मल्टीमीडिया म्युझियम आजच भेट द्या गांधी तीर्थ जैन हिल्स जळगाव अधिक माहितीसाठी डब्ल्यू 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 डॉट गांधी फाउंडेशन डॉट नेट वर विजिट करा